إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على رسوله الكريم حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى بره في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بلندتر صلوات بھیج دے محمد والے. سر سفرہ قرآن موجود ہیں اور سورہ شعرا کی بعض آیات کو ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی خوشنودی کے لیے، اپنی اصلاح کے لیے. رمضان المبارک قرآن کی بہار کا مہینہ ہے. مولا نے فرمایا ہے نہج البلاغہ میں کہ قرآن وہ خزانہ ہے کہ جس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے. اور جب مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ کبھی ختم نہیں ہوں گے، اس کا مطلب واقعاً کبھی ختم نہیں ہوں گے. اس لیے کہ یہ وہ علی فرما رہے ہیں کہ جن کے فضائل بھی کبھی ختم نہیں ہوں گے. لامحدود ہے علی. اللہم صل علی محمد وعلی محمد. اب اس سورے میں جو آغاز ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے واقعے سے ہے. فرعون مصر کے بادشاہ کا ٹائٹل تھا، جس کا نام نہیں تھا. یہ کئی فرعون گزرے ہیں، لیکن وہ فرعون جو سب سے زیادہ ظالم تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، اس کا واقعہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا ہے. جیسے روم کے بادشاہ کو قیصر کہتے تھے، قیصر نام نہیں ہے، قیصر ٹائٹل ہے. ایران کے بادشاہ کو کسرا کہتے تھے، ترکی کے بادشاہ کو خاقان کہتے تھے، ہند کے بادشاہ کے لیے کہا جاتا ہے بطلیموس کہتے تھے. اس طرح جو مصر کا بادشاہ تھا اسے فرعون کہتے تھے. اور یہ جو فرعون جس کا واقعہ قرآن کریم میں موجود ہے، کہتے اس کا اصل نام ولید تھا اور باپ کا نام مصعب تھا، ولید بن مصعب اس کا نام تھا، لیکن فرعون ہی کے نام سے معروف ہوا. اور ایک عارف بزرگوار کا جملہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے اطراف میں سے بہت سے لوگ فرعون ہوں، لیکن ہر ایک کا مصر الگ الگ ہے. کسی کا مصر اس کا گھر ہے، کسی کا مصر اس کی آفس ہے، کسی کا مصر اس کے بیوی بچے ہیں، کسی کا مصر اس کے تحت میں آنے والے افراد ہیں. ہو سکتا ہے کہ بہت سو کے مزاج میں فرعونیت ہو، ہر ایک کا مصر الگ الگ ہے. بعض اس کو یوں بھی تعبیر کرتے ہیں کہ کچھ لوگوں میں اس انداز سے ایک کیفیت ہوتی ہے کہ اگر انہیں کچھ باتھ رومس کا بھی آپ انچارج بنا دیں تو وہاں پر بھی وہ اپنی فرعونیت دکھاتے ہیں کہ جا رہے ہو تو مجھ سے پوچھ کے کیوں نہیں گئے. مثال کے طور پر
तो अल्लाह ताला ने फिरौन का मिजाज बताया कुरान में, और हमने आपकी खिदमत में कल जिन आयात को पेश किया था वो ये थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहुंच गए फिरौन के दरबार में। ये आयतें आज से अलबत्ता शुरू होंगी, कल तक ये था कि अल्लाह ताला से मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, जब अल्लाह ताला ने कहा कि जाओ फिरौन के पास क्योंकि उसने तुग़यान किया है, तो वो कह रहे हैं कि परवरदिगार एक तो ये कि मुझे डर है कि वो मुझे झुटलाएंगे, दूसरा मेरी ज़बान इतनी ज़्यादा रवान नहीं है, मेरा सीना तंग है, और मैंने उनमें से एक कत्ल किया हुआ है, तो उनके पास मेरा एक गुनाह लिखा हुआ है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि फिर भी जाओ हारून को लेकर जाओ। इससे एक बात ये भी समझ में आती है, सूरह कसस में वह अफसहु मिन्नी लिसानन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था परवरदिगार हारून को मेरे साथ भेज, वो मुझसे ज़्यादा फसीह हैं ज़बान के एतबार से। अगर आपको कोई ज़िम्मेदारी दी जाए और आप ये समझें कि आपसे बेहतर कोई और लायक है, तो उसकी तरफ रहनुमाई करनी चाहिए, खुद कैप्चर करके नहीं बैठ जाना चाहिए हर चीज़ को। अगर कोई चीज़ आप तक आई है लेकिन आप ये समझते हैं कि दूसरा ज़्यादा डिज़र्व करता है इसलिए कि उसकी लियाकत सलाहियत ज़्यादा है, तो आप बताइए कि वो ज़्यादा बेहतर है। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं वो अफसहु मिन्नी लिसानन, या परवरदिगार तू मुझे तो भेज रहा लेकिन वो ज़बान में मुझसे ज़्यादा फसीह है। फसाहत किसे कहते हैं? फसाहा अरबी ज़बान में कहते हैं कि जब आप दूध किसी ज़र्फ़ में डालें तो यूजुअली बबल्स बनते हैं, अगर वो बबल्स ना बने और बिल्कुल स्मूथ हो जाए उसको कहते हैं फसाहा। यानी ज़बान से ऐसे अल्फाज निकलें कि जैसे जिसमें कहीं भी कोई बबल्स ना हो, रुकावट कोई ना हो। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, यानी दूध की तरह रवान, जैसे ऐसे कलमात ज़बान से जारी हो रहे हों, उसको कहते हैं फसीह होना किसी का। अब यहाँ अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कहा कि आप जाइए फातिया फिरौन फकूला इन्ना रसूल रब्बिल आलमीन। इस आयत से मुझे आज अगली आयत में काम भी है कि आप दोनों जाकर ये कहें कि इन्ना हम दोनों रसूलो रब्बिल आलमीन, हम दोनों एक रसूल हैं रब्बुल आलमीन की तरफ से। ये कल मैंने आपसे अर्ज किया था कि हज़रत हारून और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इन्होंने ये नहीं कहा कि हम दोनों मैसेंजर्स हैं, कि हम दोनों मैसेंजर हैं, रसूला रब्बिल आलमीन नहीं है, तस्निया का सीखा इन्ना रसूलो रब्बिल आलमीन, हम दोनों एक रसूल हैं रब्बुल आलमीन की तरफ से। ये क्यों कहा भी अर्ज करता हूँ, अन अरसिल माना बनी इसराइल, और उनसे जाके ये कहिए आप कि फिरौन से ये कहिए कि वो बनी इसराइल को छोड़े, उसे गुलाम बना के रखा हुआ है, 6 लाख लोगों को गुलाम बना के रखा हुआ है, कल मैंने फ्री लेबर की मिसाल दी थी, वो फिरौन छोड़े और उन्हें आज़ाद करे। अब जैसे मिसाल पता नहीं बेहतर हो या ना हो, लेकिन मूवीज वगैरह में होता है कि एक कट सीन आता है, यानी सारे दरमियान के जो मामला होते हैं ना वो अल्लाह ताला ने छोड़ दिए हैं यहाँ पर, इसलिए कि क्यों ऐसी तफसील में जाना कि जो पहले ही सामने को पता हो और थोड़ा सा बोरिंग हो जाए। ये जो बात हो रही है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह ताला से, ये पहाड़ पर हो रही है तूर पर। अब जो अगली आयत है वो फौरन फिरौन के दरबार की है, यानी मिसाल के तौर पर ये नहीं है कि अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उतरे हारून के पास गए, हारून अलैहिस्सलाम भी जानते थे कि अल्लाह ताला की जानिब से एक रिसालत उन तक पहुंची हुई है, फिर ये दोनों पहुंचे और जब मिस्र में दाखिल हुए तो मिस्र तकरीबन 180 किलोमीटर वहां से दूर है, और जब वहां पहुंचे हैं तो सिक्योरिटी गार्ड से छुप छुपा के इन्हें जाना है क्योंकि उन्होंने कत्ल किया हुआ है, फिरौन के दरबार तक जाना है, फिरौन के महल तक रसाई इतनी आसान नहीं है। जब वो वहां पर पहुंचे होंगे तो वहां पर जो भी स्नाइपर्स या जो भी इस किस्म के लोग होंगे उनसे छुप छुपा कर ये वहां आगे पहुंचे होंगे, और वहां पर जो भी सिक्योरिटी पर मौजूद होंगे उनसे ये कहा होगा, उन्होंने कहा वो कहां जा रहे हो, कौन हो तुम, कहा मैं मूसा हूं, फिरौन से बात करनी है। तो अब फर्ज कीजिए कि वो पैगाम फिरौन तक पहुंचा और फिरौन अपने किसी काम में मशगूल था, कोई चीज बर्गर खा रहा था या अपने किसी तफरी में था, अल्लाह ताला ने उन उमूर को यहां जिक्र नहीं किया, और उसके बाद वो आए और उन्होंने आकर कहा कि हाँ ठीक है, फिरौन ने कहा जाओ कहिए हारून भी है मेरे साथ। अब आप गौर कीजिएगा, तो बज़ाहिर शायद उन्होंने ये कहा कि हारून ये तो गुलामों की रेस से, तो यहां पर ये स्लेव जो है ना यहां अलाउड नहीं है, इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था फइन्ना रसूल और रब्बिल आलमीन, हम दोनों एक हैं, हम दोनों दो नहीं हैं, हम दोनों मिलकर एक हैं। या अली अंत मिन्नी बिमंजिलत हारून व मूसा इल्ला मौला नबिया यो अली अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो गोया अल्लाह ताला की जानिब से ताकीद थी कि आप ये कहेंगे उन्हें कि हम दोनों एक हैं,
ताकि हारून को छोड़ ना दे वहां पर, यानी आप छोड़ ना दीजिएगा, साथ लेके जाइएगा। तो अब वो पहुंचे और अब ये मंजर आ रहा है वहां का कि जब अल्लाह सुबहान व तआला ने इस बात को बयान किया कि काला अलम नुरब्बिक फीना वलीदा। अब फिरौन का डायरेक्ट मुकालमा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह कहा होगा कि तुम आजाद करो बनी इसराइल को, अल्लाह की जानिब से भेजा हुआ मैं रसूल हूं, ये हारून मेरे साथ है। ये सारी चीजों को बयान करने के बाद अब फिरौन का डायरेक्ट मुकालमा यहां पर, अलम नुरब्बिक फीना वलीदा, क्या तुम वही नहीं हो कि जैसे मैंने अपने अपने महल में पाला था। वलबिस सफीना मिन उम्र का सिनीन, और तुमने तो जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा मेरे साथ गुजारा था। अफीना का मतलब है कि बिल्कुल हमारे दरमियान जैसे, यानी कभी तुम मेरी गोद में होते थे, मेरे सर पर आते थे, हमारे साथ होते थे, ये सब जो। अब ये एक तरीक़ेकार भी है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वहां एक तरीके से शर्मिंदा कर रहा है फिरौन कि तुम आकर मेरे सामने बात कर रहे हो कि तुम रसूल हो, मैंने तुम्हें पाला तुम्हारे, तुम तो पले बड़े ही मेरे घर पर हो। और दूसरी एक बात यह है कि वफालता फालता कल्लती फालता, तुमने क्या वो काम नहीं किया कि जो किया था। अब यहां पर एक तरीके से मजीद शर्मिंदा कर रहा है फिरौन, नाम उस काम का नहीं ले रहा कि कत्ल किया था तुमने उस किप्ती को, लेकिन एक तरीके से यानी एहसान जतलाते हैं कि तुम्हारी इज्जत बचा रहा हूं मैं भी, तुमने क्या वो नहीं किया था कि जो किया था। वो अंता मिनल काफिरीन, और तुम तो काफिरों में से हो। अब ये यहां पर कमाल लोग देखें कि फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहा है कि तुम काफिर हो। फिरौन जो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहा है कि तुम तो काफिरों में से हो। कुछ याद है जो बनी उमैया के परस्तार हैं हजरत अबू तालिब को काफिर कहते हैं? कि जिसने रसूल अल्लाह को पाला है कहते हैं ये काफिर है। तो फिरौन कह रहा है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कि तुम तो काफिरों में से हो। वो बनी उमैया वाले इसलिए कहते हैं, वो बकौल शायर अगर से इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मदा में, लेकिन मौला की विलादत का भी ये महीना है, कहते हैं कि है मिदहते हसन के उनवा नए नए, लाऊं कहां से लफ्जों के कुरान नए नए, और झूला झुलाऊं प्यार करूं नौकरी करूं, है कल्ब जिब्राइल में अरमान नए नए, और उनकी समझ में तुम अबू तालिब ना होगे, उनकी समझ में तुम अबू तालिब ना होगे, वो लोग जो हुए हैं मुसलमान नए नए। اللهم صل على محمد وعلى محمد। तो ये एक तरीका है फिरौन का कि वो शर्मिंदा कर रहा था मूसा अलैहिस्सलाम को। अच्छा, बाज मरतबा अपनी अपनी सतह पर ही काम होता है हमारे यहाँ भी, कि एक शख्स जो अच्छा काम कर रहा होता है ना, वो कहता है कि अच्छा तुम्हें याद है तुम क्या थे, उसके उस काम को नहीं देखते, उसकी अच्छी उस बात को नहीं देखते, उसका वो माजी याद दिलाते हैं जिससे वो सामने शर्मिंदा हो सके, प्रेशर में आ सके। बस औकात वो अगर किसी गांव देहात से कोई बच्चा चला जाए पढ़ने के लिए, और फर्ज कीजिए कि हौज़े इल्मिया में जाए, कोई बड़ा आलिम बन जाए, अब जब वो बड़ा आलिम बन के वापस पलटा ना, तो बाज होते हैं वहाँ कुछ याद दिलाने वाले माजी को, अरे तुमने मामा रख लिया, याद है तुम तो वो अखरोट पखरोट मार के खेलते थे हमारे सामने, तुम तो वो मैं कहना नहीं चाह रहा, तुम तो बगैर बनियान के घूमा करते थे दोस्तों, याद है तुम्हें बेटा, ये ऐसा वैसे पता नहीं क्या क्या चीज़ याद है। अरे भाई वो जो चीज़ें ले वो जो सीख कर आया है, तो वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फिरौन ने ये कहा कि तुम तो हमारे ही भले हो, तुम कह रहे हो तुम रसूल हो। वलबिस सफीना मिन उम्रिका सिनीन वफालता फालतक अल्लती फालता, दूसरा ये कि तुमने एक वो काम भी किया हुआ है जो किया हुआ है, वअंता मिनल काफिरीन, और तुम तो ना शुक्र हो। कुफर का मतलब यहां पर तुम शुक्र अदा करने वाले नहीं हो, मैंने तुम्हें पाला है और तुम मेरे सामने आके कह रहे हो कि तुम रसूल हो, तो तुम शुक्र करने वाले नहीं हो। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बात समझाई, आला फअलतुहा इज़न व अना मिन अज़्ज़ालीन, हाँ उस वक्त ये काम मैंने किया था जबकि मैं सरगर्दान था, यानी एक तरीके से उस वक्त के लिए अपने एक खता का इतराफ़ भी किया था मूसा अलैहिस्सलाम ने, इस माना में कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो जो मुक्का मारा था वो कत्ल करने के लिए नहीं मारा था, मुक्का से किसी को कत्ल नहीं कर दिया जाता, अगर कत्ल करना होता तो तलवार या खंजर वगैरह का इस्तेमाल करते थे मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम ने नहीं किया था। कहा कि मैं सरगर्दान था, या ज़ालीन का मतलब गुमराह के माना में नहीं है, ज़ाल का लफ्ज़ खुद नबी मुकर्रम के लिए भी कुरान में इस्तेमाल हुआ है, वजदा का ज़ालन फहदा, यानी आप सफर में सरगर्दान थे, हमने आपकी हिदायत का अहतमाम फरमाया। ठीक है, तो
हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे खबर नहीं थी राह की, यानी मुझे उसका जो कॉन्सिक्वेंसेस थे वो नहीं मालूम थे कि ये हो जाएगा। अगरचे कि वो मज़लूम की हिमायत में किया था, उसने खुद बुलाया था उस बनी इसराइली ने क़िब्ती के मुकाबले पर, लेकिन हाँ उस वक्त ये हुआ था। फ़ररतु मिनकुम लम्मा खिफ्तुकुम, तो उस वक्त मैं तुम्हारे यहाँ से चला गया था। लम्मा खिफ्तुकुम इसलिए कि मुझे खौफ था, ये क्योंकि फिर कुरान में भी इसका बयान मौजूद है और तारीख में भी इस बात का बयान मौजूद है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अगेंस्ट में ये पूरी कैबिनेट बैठी थी एक तरह से, कि एक शख्स ने कत्ल किया क़िब्ती को, इसकी जुरत कैसी, बनी इसराइली की जुरत कैसी हुई है कि क़िब्ती को मार दें, क्योंकि ये तो गुलाम कौम है और हम जो हैं वो सुपीरियर हैं, तो इसकी कैसे हिम्मत हुई है कि हमारे सामने से खड़ा हो जाए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से चले गए। वहब अली रब्बी हुक्मा, तो जब मैं वहाँ से चला गया अल्लाह सुबहान व तआला ने मुझे हिकमत अता फरमाई है, यानी नबूवत अता की है। व जअलनी मिनल मुरसलीन, और अल्लाह ताला ने मुझे रसूलों में से करार दिया है, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन से कहना चाहते हैं कि मैं कोई एक रसूल नहीं हूँ, सिलसिला है पूरा, उसमें से एक मैं हूँ, मैं तो फकत एक हूँ उसमें से, पूरा एक सिलसिला है। और अब बहुत अहम है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जवाब दें वहाँ पर, वो जो फिरौन अपने सारे अहम दरबारियों के साथ जो आपस के कमांडर्स हैं उसकी, जो फोर्सेस के कुछ सफ़ीर होंगे, वज़ीर होंगे, बड़े बड़े लोग होंगे, उनके सामने जब फिरौन ये एहसान जतला रहा है कि मैंने तुम्हें पाला है तो इस बात का कोई जवाब होना चाहिए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, वतिल्का नेमतुन तमन्नुहा अलैया, ये जो नेमत जो तुम मुझ पर एहसान जतला रहे हो ये इस वजह से, कहना अब्बत्ता बनी इसराइल, तुमने पूरे बनी इसराइल को गुलाम बना के रखा हुआ है। यानी क्या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहना चाह रहे हैं, मुझे अपने बाप के घर पे पलना चाहिए था, तुम्हारे कामों की वजह से ये हुआ है कि मैं यहां तक पहुंचा हूं। तुमने ये कहा था कि जो बच्चा पैदा उसको कत्ल कर दो, हर साल दो साल में सैकड़ों बच्चे मारे जाते थे। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा के, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो अल्लाह ताला ने कहा कि इन्हें अपना दूध पिलाओ और संदूक में रख दो, और हमने मूसा की मां के दिल को मजबूत किया वरना वो काम नहीं कर सकती थी, बहुत सख्त मंजिल है। और फिर जब वो संदूक बहता रहा और वो फिरौन ने देखा कि महल के पास एक संदूक आया हुआ, उठा के देखा तो एक बच्चा है, तो फौरन चाह कत्ल कर दें उस बच्चे को, लेकिन हज़रत आसिया सलामुल्लाह अलैहा ने आकर कहा कि हमारे यहाँ औलाद भी नहीं है, ये बच्चा हमें अता हुआ है, इसी को हम पाल लेते हैं। और जब फिरौन के महल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहुँच गए तो किसी और दाया का दूध नहीं पी रहे थे वो, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन को खुद उनकी माँ ने भेजा कि जाओ महल में, और महल में जाकर ज़रा हालात मालूम करो, और अगर कोई ऐसा मामला है कि वहां पर हजरत मूसा जो है वो दूध नहीं पी रहे तो उनसे ये कहो कि मैं जानती हूं एक दूध पिलाने वाली को, कि वो आएंगी और उनका दूध शायद पी ले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। तो कितना मुश्किल काम होगा कि खुद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन भी ये जानती है कि ये मेरे भाई हैं, लेकिन अपने जज्बात पर काबू रखते हुए एक आम तरीके से वहां पर गई, सारी बात की, फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा भी आई। अच्छा, वालदा इतने साल तक वहां पर रही महल में और दूध भी पिलाती रही, लेकिन उन्होंने कभी इजहार नहीं किया कि ये मेरा ही बेटा है। ये अल्लाह ताला अगर एक खातून को वाकन जब दिल मजबूत करे अल्लाह सुबहान व तआला तभी हो सकता था, वरना कैसे मुमकिन है, वरना तो अपनी ममता का इजहार वो फौरन फरमा देती। तो ये सब कुछ क्यों हुआ कि तुम बनी इसराइल को गुलाम बना के बैठे हुए तो कत्ल कर रहे थे, अगर तुम ये ना करते तो मैं अपने बाप ही के घर में पल रहा होता। तो वो जो फिरौन ने एहसान जतलाया था कि तुम्हारी परवरिश तो मेरे दरबार में या मेरे महल में हुई है, वहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको रिवर्ट कर दिया एक तरह से उसी की तरफ ही, कि इसलिए जो तुम एहसान जतला रहे हो, अनबत्ता बनी इसराइल, तुमने बनी इसराइल को गुलाम बना के रखा हुआ, इसलिए हुआ कि मुझे इस महल में आना पड़ा और यहां मेरी परवरिश हुई, तुम्हारा क्या एहसान है। एक इसकी मीनिंग ये, दूसरी मीनिंग ये भी है कि अगर तुमने वो जो एहसान किया भी है तो उस एहसान का सिला ये है या उस एहसान का बदला ये है कि तुम्हें इस बात का जवाज मिल गया है कि अनबत्ता बनी इसराइल, तुम पूरी बनी इसराइल की कौम को गुलाम बना के रखो, ये कहां का जवाज है। बाज मरता होता ना, क्योंकि अच्छा हम काम करते हैं उसके बाद कहते हैं कि देखो मैंने वो तो किया था, अब उसकी वजह से जो करते करते फिर अब ऐसा नहीं हो सकता। तो जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सामने पलट कर जवाब दिया कि तिल का नेमतुन तमन्नुहा अलैया अब्बत्ता बनी इसराइल, अब उसके बाद फिरौन ने वो बात वापस रिपीट नहीं की कि तुम मेरे महल में पले हो, रिपीट नहीं की फिरौन ने। काला फिरौन, अब फिरौन ये कहता है कि वमा रब्बुल आलमीन, अच्छा चलो ये बताओ कि जो तुम कह रहे हो कि तुम रब्बुल आलमीन की तरफ से भेजे हुए रसूल हो, है कौन रब्बुल आलमीन,
जबकि फिरौन ये कह रहा है कि ना रब्बुकुम अलआला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। तो कहा अच्छा बताओ तुम कौन से रब्बुल आलमीन की बात करो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा काल रब्बुस समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा, जो आसमानों का रब है, जमीन का रब है और जो कुछ उनके दरमियान है, सब का रब है। इन कुंतुम मुकिनीन, अगर तुम यकीन रखने वालों में से हो तो। इसलिए कि अगर कोई अहले यकीन हो, यानी जिस तक कोई रोशन दलील पहुंचे और उसके सामने उसका दिल झुक जाए, वो है अहले यकीन में से। तो अगर तुम अहले यकीन में से हो तो तुम इस बात को मानोगे कि जो आसमानों का रब है, जमीन का रब है। अच्छा, जैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ना, तो उसने मॉक करने की कोशिश की हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को। बात बहुत पते की बात थी, क्योंकि सब जानते थे कि फिरौन ने तो आसमानों को नहीं बनाया हुआ, फिरौन ने तो जमीन को नहीं बनाया हुआ। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये आसमानों का रब है मेरा रब और जमीन का रब है, तो तू कौन है? खुद इसके अंदर एक दलील पूरी मौजूद है। तो उसके अतराफ में सब ये जानते हैं कि इसने तो आसमानों को खल्क नहीं किया, इसने तो जमीन को नहीं बनाया, तो मेरा रब है जिसने आसमानों को भी बनाया, जमीन को भी बनाया, जो कुछ उसके दरमियान उसको भी बनाया। तो फिरौन ने मौक करना चाहा, काला लिमन हौ लहू, फिरौन ने अपने आसपास वालों से कहा अला तस्तमेउन, सुन रहे हो इसे? कुरान में चूंकि जो है वो लहजा नहीं होता, वो आपको खुद समझना पड़ता है कि क्या मिजाज था, किस हवाले से, किस लहजे में बात हो रही थी। अला तस्तमेउन, थोड़ा सा क्या होता हंसा भी, सुन रहे हो उसे क्या बोल रहे? ये देखो ये कह रहा है इसका रब है जिसने जमीन आसमान को बनाया है। जैसे उसने मौक करना चाहा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा रब्बुकुम, याद करो तेरा भी रब है। सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुम। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा, यहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बहुत एक साइकोलॉजिकली एक बड़ा एक अच्छा ज़बरदस्त हिस्सा से कदम उठाया। बादशाह जब होता है ना दरबार में, तो उसे पसंद नहीं होता कि उसे छोड़कर किसी और से कोई बात करने लगे। जैसे कि एक टीचर है, टीचर अगर क्लास में पढ़ा रहे हैं तो दो बच्चे आपस में बात करने लगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना। वो कहता है कि मैं यहाँ पर हूँ, मुझसे बात करो, क्या पूछना है? तो बादशाह का ये मिजाज नहीं है कि उसकी महफिल में उसे छोड़कर उस पर तवज्जो दिए बगैर को किसी और से बात शुरू कर दे। यहां रब्बुकुम है, कुम यानी तुम सब। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से गोया इस बात ही करना छोड़ दिया। काला रब्बुकुम, वो जो उसके अतराफ के लोग थे, जो उसके साथ बजाहिर होते थे, उससे कहने लगे काला रब्बुकुम, का तुम्हारा रब है ये, तुम्हारा रब है। वह रब्बु आबाई को, तुम्हारे बाप दादाओं का भी वही रब है। तो ये फिरौन के लिए बड़ा चैलेंजिंग था एक तरीके से उनकी जो फिरौन की जो हुकूमत है या उसकी जो रिट है उसको चैलेंज कर रहा है कोई। काइंड ऑफ ये कि उभार रहे फिरौन ही के खिलाफ, उन्हीं फिरौनियों को के जो उसके साथ होते थे। तो काल रब्बुकुम रब्बु आबाइकुम अलअव्वलीन, कि वो तुम्हारा भी रब है, तुम्हारे बाप दादाओं का भी रब है। तो फिरौन ने कहा कि काला इन्ना रसूलकुम अल्लज़ी उरसिला इलैकुम लमजनून। कितना तकब्बुर है। उसने कहा, फिरौन ने कहा, ये जो तुम्हारा रसूल आया हुआ है ना, इस पे एक और बात है, एक नुक्ता और भी है, उससे पहले सुन लीजिएगा। जब फिरौन ने कहा ना कि काला फिरौन वमा रब्बुल आलमीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि मैं रब्बुल आलमीन की तरफ से रसूल बनकर आया हूं। फिरौन पूछ रहा है कि कौन है रब्बुल आलमीन? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो रब्बुस समावाति वल अर्ज़, आसमान और जमीन का रब, दरमियान मेरा। ये एक सलीस रवान तर्जुमा था जो मैंने कर दिया। अब थोड़ा सा गहराई में जाइए। वमा रब्बुल आलमीन फिरौन पूछ रहा है, वमर रब्बुल आलमीन नहीं पूछ रहा। क्या फर्क है? वमा और मन, मा का मतलब होता है जो गैर ज़वील उकूल के लिए इस्तेमाल होता है अरबी में, मन का मतलब जो साहिबान अक्ल के लिए इस्तेमाल होता है। यहां एक्चुअली वो ये नहीं पूछ रहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि कौन है तुम्हारा रब, क्या है, क्या है रब, यानी डिग्रेड कर रहा है। सही है? फिरौन ये नहीं पूछा कि कौन है तुम्हारा रब, क्या है रब। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस माँ को जो है वो मन में ले आए। काला रब्बुस समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा, वो रब है जो जमीन और आसमान और उनके दरमियान का खालिक है। अब ये इसकी गहराई ये है यहाँ पर, ठीक है? तो मन ज़वील उकूल के लिए इस्तेमाल होता है, आपसे बेहतर कौन समझेगा? मन कुंतु मौला, ज़वील उकूल के लिए ये। اللهم صل على محمد وعلى محمد। जैसे कि मिसाल के तौर पर आपके सामने कोई ये कहे कि
या फलां साहब हैं कि जो बहुत अच्छे हैं स्पीकिंग में, तो आप ये अगर पूछें सामने से कि वो कौन है, तो ये रिस्पेक्ट है कि वो कौन है, मतलब बताइए कि क्या है वो। और सामने से कोई ये कहे ये क्या है यार, ये इसका मतलब है कि इस बात को डिसरिगार्ड कर दिया। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि एक रब है जिसकी जानिब से मैं रसूल बनकर आया हूँ। फिरौन ये नहीं पूछ रहा कि वो रब कौन है, ये क्या है रब। तो वो रब वो है कि जो जमीन आसमान के दरमियान खल करने वाला, अगर तुम यकीन रखने वालों में से हो तो। قال لمن حوله, अब वो कहता है अपने अतराफ वालों से कि सुन रहे हो उसकी बात, अल्लाह तस्तमेउन। قال ربكم, तो अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से नहीं बात की, उनसे कहा कि ये तुम्हारा भी रब है, तुम्हारे आबाए आबाओ अजदाद का भी रब है, वही रब। अब फिरौन ये कहता है इन्ना रसूलकुम, तकबर देखिएगा, ये जो तुम्हारा रसूल बन के बैठा हुआ है, अल्लज़ी उरसिला इलैकुम, जिसे भेजा गया है तुम्हारी तरफ, लमजनून। तर्जुमा अगर इसका मैं लफ्ज में ऐसे डाल के करूं कि जो आयत का पूरा मफहूम है वो आप तक पहुंच सके, ये पक्का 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 मजनून है। एक तो है इन्ना, इन्ना का मतलब है ताकीद, मजनून में लाम है, इलैकुम मजनून, इलैकुम ला मजनून, लाम लाम में ताकीद है, और जुमले इस्मिया है, जुमले फेलिया नहीं है यहां पर। इसमें एक और ताकीद होती है, यानी फिरौन ये कह रहा है कि ये जो तुम्हारी तरफ भेजा गया सो कॉल्ड नौजुबिल्ला के रसूल बनकर आया हुआ है, ये कन्फर्म कन्फर्म और कन्फर्म दीवाना है। इस तरह का स्लैंडर आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा जब आप हक के रास्ते पे आएंगे। लोग बहुत कुछ ऐसी बात कहेंगे कि जो आपकी शायान शान नहीं होगी, हर एक को जवाब देने बैठेंगे तो फिर तबलीग का काम नहीं कर पाएंगे। एक हदीस का मफहूम यह है कि अपना मद्दे मुकाबिल भी सोच समझ कर बनाओ और तलाश करो कि कौन है। सही है, हर एक को जवाब देने की जरूरत नहीं है, अपना मद्दे मुकाबिल भी सोच समझ के बनाओ कि किसे बना रहे, कोई तो मकाम हो, कोई तो लेवल हो, तो बातें करते रहेंगे लोग। तो फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहा है कि ये 100% मजनून है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सामने साबित करने लगे कि मैं मजनून नहीं हूं, मैं साहिब अकल हूं वगैरह वगैरह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल उसे जैसे नसीयन मनसिया किया, जैसे सुनी नहीं उसकी। قال رب المشرق والمغرب, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा याद रख वो मशरिक का भी रब है मगरिब का भी रब है। वो जो दीवानी वाली बात थी वो कहाँ चली गई, कहा नहीं उसकी बात हैसियत ही नहीं कोई जवाब दिया जाए, उसके पास तो दलाइल खत्म हो गए, उसके पास तो आर्गूमेंट्स खत्म हो गए, लिहाजा ऐसी बात कर रहे हैं, क्या जरूरत है उसके मुंह लगने की। अब बात करो अतराफ के लोगों से, قال رب المشرق والمغرب وما بينهما, वो मशरिक और मगरिब का भी रब है और उनके दरमियान जो कुछ उसका भी रब है। तो पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो जमीन और आसमान और उसके दरमियान में जो कुछ है उसका रब है, फिर कहा तुम्हारा रब तुम्हारे आबा अजदाद का रब है, फिर कहा मशरिक और मगरिब और जो कुछ दरमियान उसका रब है। इनको तुम ताकिलून, अगर तुम अकल रखते हो। सूरज परस्ती भी बहुत थी मिस्रियों में, तो वो फिरौन को रब आला समझते थे अपना, या वो मनवाता था जबरदस्ती, और सूरज के लिए परस्तिश के भी कायल थे या बहुत ज्यादा एहतराम के कायल थे। तो यहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि सूरज जहां से तुलू होता है उसका भी रब है, सूरज जहां से गुरूब होता है उसका भी रब है, और जो कुछ दरमियान में सूरज का रास्ता उसका भी रब है। आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने बाज जगहों पर रबुल मशरिक वल मगरिब का है, बाज जगहों पर रबुल मशरिकैन व रबुल मगरिबैन का है, बाज जगहों पर रबुल मगारिब वल मशारिक का है। बहुत से मशरिकों का रब, बहुत से मगरिबों का रब, दो मशरिकों का रब, दो मगरिबों का रब, एक मशरिक का रब, एक मगरिब का रब। इसके बारे में हम पहले एक दफा आपकी खिदमत में बयान कर चुके हैं, लिहाजा तफसील में जाने की जरूरत नहीं है, फकत इशारा यह कर दूं कि आज जहां से सूरज तुलू हुआ है वो एक मशरिक है, और जहां गुरूब हुआ वो एक मगरिब है, लेकिन जहां से तुलू हो रहा था उसी लम्हे आपके यहां मशरिक तो कहीं और मगरिब थी दुनिया में, और जहां गुरूब हुआ तो आपके यहां मगरिब और कहीं और दुनिया में मशरिक का वक्त था, ऐसा था या नहीं था। तो उस एक दिन में दो मशरिक और दो मगरिब होते हैं, जहां से तुलू हो रहा होता है वो मशरिक का पॉइंट भी है और मगरिब का पॉइंट भी, और जहां गुरूब हो रहा होता है वो मगरिब का पॉइंट भी है मशरिक का पॉइंट भी। ये तो आज की साइंस में बहुत वाज है, इसमें कोई ज्यादा तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। तो अगर आप दुनिया के एक इलाके के एतबार से देखें तो एक मशरिक एक मगरिब, अगर उस पॉइंट के हिसाब से देखें तो उस वक्त एक जगह मशरिक और एक जगह मगरिब, एक जगह मगरिब और एक जगह मशरिक, तो दो मशरिक और दो मगरिब का रब। और अगर पूरा साल के एतबार से देखें तो हर हर दिन में वक्त बदल जाता है, नमाज का वक्त इसीलिए तो बदलता है, गुरूब का जो वक्त होता है वो आज कुछ और है,
क्योंकि जमीन जब सर्कल में रिवॉल्व हो रही, राउंड घूम रही है, तो जहां आज गुरूब हुआ है उसका पॉइंट अलग है, जहां कल गुरूब होगा सूरज उसका पॉइंट अलग है, जहां वर्षों गुरूब होगा उसका पॉइंट अलग है, जहां से तुलू हुआ उसका पॉइंट भी अलग है। तो एक साल में बहुत सारे मशरक हैं, बहुत सारे मगरब हैं। तो बहुत सारे मशरकों का रब है, बहुत सारे मगरबों का रब है, दो मशरकों का रब, दो मगरबों का रब, एक मशरक का रब, एक मगरब का रब। इसकी इमाम अलैहिस्सलाम से पूछा गया, मौला तावील भी है? इमाम ने तावील बयान फरमाई, का इसका जाहिर यह है जो बयान हो गया, बातिन और तावील यह है कि मशारिक से मुराद अंबिया है, मगारिब से मुराद औसिया है। वो अंबिया का रब भी है, औसिया का रब भी है। और बड़ा इसमें एक इर्तिबात है कि मशरक से रोशनी चलती है मगरब तक पहुंचती है, तो जो अंबिया से रोशनी चलती है वो औसिया तक पहुंचती है। का मशारिक से मुराद सारे अंबिया हैं, मगारिब से मुराद सारे औसिया हैं। फरमाया मशरकैन से मुराद क्या, मगरबैन से मुराद क्या? इमाम ने फरमाया मशरकैन से मुराद मोहम्मद अली हैं, मगरबैन से मुराद हसन और हुसैन है। जो मोहम्मद अली से रोशनी चलती है वो हसन और हुसैन तक पहुंचती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद। एक मशरिक और एक मगरिब, वश्शम्स व दुहाहा वल क़मर इज़ा तलाहा है, ग़दीर के मैदान में हुज़ूर मशरिक और अमीरुल मोमिनीन मगरिब है। बात खत्म कर रहा हूं आज की हद तक। फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, जब उन्हें दीवाना कहा गया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मशरिक का भी रब है मेरा परवरदिगार, मगरिब का रब है जो कुछ के दरमियान है, इन कुंतुम ताकिलून, अगर तुम अक्ल रखो तो। अब फिरौन ने कहा, क़ाल लइनि इत्तख़ज़्ता इलाहन गैरी, अगर तुमने मेरे अलावा कोई और अल्लाह सेलेक्ट किया, ला जअलन्नक मिनल मस्जूनीन, तो मैं तुम्हें जिंदानियों में से करार दूंगा। यानी इसका मतलब है कि पहले से उसकी जिंदान में बहुत सारे लोग थे जो उसकी रिट को चैलेंज कर रहे थे। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आए हैं, एक नबी हैं, रसूल हैं। कहा कि अगर तुमने मेरे अलावा किसी और को अल्लाह करार दिया, यानी आप डिक्टेटरशिप देखिएगा, कह रहे अल्लाह भी अगर मानना है तो मेरे अलावा अगर तुमने किसी और को अल्लाह, मुझसे पूछे बगैर, एक है सिलसिला आगे, जब आगे वाकया ये बढ़ेगा, जब जादूगर ईमान ले आए थे तो उस वक्त भी फिरौन ने कहा था कि क्या तुम मुझसे पूछे बगैर ही ईमान ले आए मूसा, यानी वो चाह रहा है कि अभी ईमान भी लेकर आओ, तो मुझसे पूछ के लेकर आओ, मुझसे पूछे बगैर ही ईमान ले आए। लाजअलन्नक मिनल मस्जूनीन, तो मैं तुम्हें सख्त तरीन जिंदानियों में से करार दूंगा, यानी सख्त कैद में डालूंगा। काला अवला जेतुका विषय मुबीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर दूसरों पर हुज्जत तमाम करने के लिए ये बात कही, कहा कि अगर मैं कोई बहुत रोशन दलील ले आऊं तो। अब आप पूरे वाक्य को सुनिएगा, कल यहां से शुरू करेंगे वो रोशन दलील क्या थी। पूरे वाक्य को सुनिएगा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब आ रहे थे फिरौन के महल में तो कह रहे थे, परवरदिगार जो मेरी जबान है, यज़ीक़ु सदरी वला यंतलिक़ु लिसानी, मेरे जो सीना है ना वो तंग हो जाता है, मेरी जबान चल नहीं पाती। अब यहां किस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम ने बात की, अल्लाह ताला ने कहा था फातिया जाओ तुम, पहले कहा था कल्ला ऐसा कुछ भी नहीं होगा, अल्लाह ताला ने, कल याद है आपको, अल्लाह ताला ने कहा था ऐसा कुछ नहीं होगा तुम जाओ, तो अल्लाह ताला का वादा था। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किस तरह से बात की, और उसकी वजह थी हारून अलैहिस्सलाम भी उनके साथ मौजूद थे उनकी हिमायत में। अब जबान से जो कहना था वो बात हो चुकी है, अब निशानी दिखाने का मौका है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अवल जिएतुका बिशय मुबीन, क्या बहुत वाज़े एक शय ले आऊं तब भी मेरी बात को नहीं मानोगे? अब फिरौन ये जानता है कि कोई सूटकेस थोड़ी लेकर आवे कि वाज़े चीज अंदर से क्या निकालेंगे, मतलब ये कि कोई चीज लेकर आए, कोई बोरिया लेकर आवे अंदर से खोल के निकालूंगा वाज़े चीज। तो फिरौन ने कहा अलफाते भी ले आओ, इन कुंता मिनस सादिकीन, अगर सच्चे हो तो ले आओ। तो अब उनके पास तो एक ऐसा ही, वो तो देख रहे हैं ऐसा है, क्या लेंगे इससे? फाल का आसा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा फेंका बहुक्मे खुदा, फैदा ही सुबान मुबीन, तो वो एक सरीह बहुत बड़े अजदहे में तब्दील हुआ। वह नजा यदहु, और उन्होंने अपना हाथ निकाला अपनी जेब से, फैदा ही बैदा लिन्नाज़रीन, तो वो देखने वालों की निगाह में जगमगाने लगा, नूर दे रहा था उनका हाथ। सुबहान अल्लाह, काला लिल मला, मला की ताबीर कुरान में कई दफा है, मला का मतलब होता है इलीट क्लास, वो इलीट क्लास के जो फिरौन के पास बैठी हुई वो सबसे ज्यादा इलीट है वहां पर। काला लिल मला, अपने इर्द गिर्द के सरदारों से कहता है, हौलहु इन हाज़ा लसाहिरुन अलीम, तो बहुत बड़ा जादूगर है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क्या जवाब देते हैं, कल से इंशाल्लाह इस बात को शुरू करेंगे यहां पर। तो फिरौन के लिए एक्सपेक्टेड नहीं था कि कुछ हो जाएगा,
क्योंकि बाहर कुछ लेके नहीं आए हुए। अच्छा, यहाँ पर एक नुकता और तफसीर अर्ज कर दो। रमजान मुबारक का महीना है, आप तफसीर शौक से समात फरमा रहे हैं इसके नुकात को। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं अवलौ जे एतु का, मैंने कल कहा था जा आ और अता दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं अरबी में, दोनों का बाहिर मतलब है कि कोई चीज लेकर आना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं अवलौ जे एतु का बेशईन मुबीन, क्या मैं कोई चीज लेकर आऊं तुम्हारे पास रोशन निशानी। फिरौन ये नहीं कहता काला फजे भी ले आओ फाते भी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जा का वर्ब इस्तेमाल करते हैं, फिरौन जवाब में अता का वर्ब इस्तेमाल करता है। बात वाज़े, दोनों में फर्क क्या है? जा कहते हैं किसी अमरे अजीम के बारे में, इजा जा नसरुल्लाह वल फतह, इजा अता नसरुल्लाह वल फतह नहीं, जब अल्लाह की अजीम मदद आ पहुंचे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि जो मैं ले आ रहा हूं बहुत अजीम शय है, बहुत बड़ी निशानी ले आऊं मैं, और फिरौन उसका तमस्खुर उड़ाते हुए कह रहा है फाते भी ले आओ छोटी, क्योंकि अता कहते हैं कैजुअल, किसी बहुत मामूली बात के लिए। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि मैं ले आऊंगा कोई बहुत बड़ी शय होगी वो, फिरौन सामने से कहता है फाते भी ले आओ, उसके लफ्ज से यह जाहिर है इन कुंता मिन सादिकीन, क्योंकि उसके वहमो गुमान में नहीं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम क्या बड़ी शय ले आएंगे, कुछ है ही नहीं इनके पास क्या ले आएंगे, ले आओ अगर सच्चे हो तो ले आओ। यहां तक वो समझ रहे हैं उसकी तो कामयाबी है, सामने से पलट के कह रहे अगर तुम सच्चे हो तो ले आओ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फाल का आसा, आसा को फेंका फायदा इदा ही सुबान मुबीन। कल इस बात को अर्ज करूंगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आसा जब फेंका है और वो अजदहा बनाए तो उसका जिक्र कई मरतबा है कुरान में, लेकिन हर मरतबा अलग अलग लफ्ज के साथ है। वो क्यों है? सबसे पहले खुद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कोई नहीं था, फिरौन वगैरह कोई नहीं था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा था आसा फेंको और अजदहा बन गया, तो वो खुद खौफ में आ गए थे कि ये क्या हो गया। उस वक्त एक अलग ताबीर है, जब फिरौन के दरबार में उन्होंने ऐसा फेंका तो अलग ताबीर है। ये क्यों अल्लाह ताला अलग अलग ताबीर इस्तेमाल करता है? उसका खुलासा ये है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस वक्त ऐसा फेंका तो अजदहा बना था, वो छोटा सा एक सांप था, बड़ा नहीं बना था, खाली हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बतलाने के लिए कि देखो ये होगा। और जो सुबान व मुबीन है ना, एक बहुत बड़ा अजदहा, जब फिरौन के सामने फेंका तो बहुत बड़ा अजदहा बना। तो दोनों की ताबीर अलग अलग है और दोनों का कॉन्टेक्स्ट अलग अलग है, एक मरतबा अपने आप के लिए है, एक मरतबा फिरौन के सामने। उसको इंशाल्लाह कल बात करेंगे कि जब उन्होंने आसा फेंका उसके बाद फिरौन ने उसके मुकाबले के लिए जादूगरों को जमा किया, एक सिलसिला रहा, इन्हें एक शहर में खबर फैलती रही, फौरन तो उसके जादूगर नहीं आ गए थे, शहर में खबर फैली कि वही सारा काम हो गया ये, और उसके बाद जादूगर आया और जादूगर भी आकर उन्होंने फिरौन से क्या तकाजा किया, उन्होंने भी फिरौन से कहा था कि अगर हम जीत जाएंगे तो हमारे लिए क्या है। तो यकीन जानेगा फिरौन ने कोई माल और दौलत का वादा नहीं किया था, एक ऐसी शय का वादा किया था जो माल और दौलत से भी बढ़कर है। तो कल बात करेंगे, जिसे हमारी जिंदगी के लिए दर्स है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का फिरौन के दरबार में मुकालमा, आइए चलें बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह के दरबार में, दरबार यजीद में हुज्जत को तमाम करना, और इमाम सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम वो हुज्जत खुदा इमाम वक्त। तो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह ने एक ऐसा कलाम कहा है कि जो बड़ा गम अंगेज़ है। बीबी ज़ैनब फरमाती हैं कि ए यजीद, वक्त ने मुझे यहाँ पहुँचा दिया कि मुझे तुझ जैसे से कलाम करना पड़े। कहाँ बीबी ज़ैनब जैसी साहिब तथीर और यजीद जैसे फासिक व फाजिर और शराबी से बीबी को कलाम करना पड़े। तो बीबी ने फरमाया कि वक्त ने मुझे यहाँ तक पहुँचा दिया कि मुझे तुझ जैसे से कलाम करना पड़े, वरना मैं तुझसे बात करना पसंद नहीं करती। और यबनत तो लका का उसे, ए आज़ाद करदा गुलाम के बेटे, मेरे आबा व अजदाद ने तेरे बाप दादाओं को आज़ाद किया था। अब जब यजीद को अपनी तौहीन महसूस हुई, तो अब देखे ना वही यजीद और फिरौन का जो मिजाज है वो तो वही है, तो अपनी तौहीन जब महसूस हुई तो उसने चाहा कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा किसी तरीके से अपने मौक़िफ़ से पीछे हट जाए। तो ज़ालिम ये करता है कि कोई ऐसी शय करो सामने वाला खौफ में आ जाए, डर जाए। तो उसके सामने इमाम हुसैन का सर था, तो उसने लबे इमाम हुसैन पर छड़ी मारना शुरू किया। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सामने इमाम हुसैन के लबों पर छड़ी मारना शुरू की। हाय हाय, एक अरब शायर ने एक शेर लिखा है कि इमाम हुसैन का लाशा करबला में पामाल हुआ, उनका सर आ गया था कूफा और शाम, तो उनका जो सर था वो ऐसे पामाल हुआ कि यजीद की छड़ी के तले इमाम हुसैन का सर भी पामाल होता रहा, और दंदा ने मुबारक पर छड़ी मार रहा था कि अबू असलमा, वहाँ पर एक सहाबी रसूल थे वो खड़े हो गए, उस वक्त कम से कम उन्होंने ये बर्दाश्त ना किया और खड़े होकर कहते हैं कि यजीद तू किन लबों को छड़ी मार रहा है, मैंने खुद रसूल अल्लाह को देखा था कि लबों को चूमा करते थे,
और हुसैन को अपनी गोद में बिठाया करते थे, कि जो एक सहाबी के लिए देखना सख्त था वो बेटी के लिए देखना कितना सख्त होगा, वो बेटे सैयद सज्जाद अलैहि सलाम के लिए कितना सख्त होगा। उस वक्त भी जब बीबी ज़ैनब ने अपना कलाम जारी रखा तो उस वक्त यजीद ने शराब के नशे में कहा कि ए जल्लाद तू ज़ैनब की गर्दन उड़ा दे या अल्लाह, यानी वार कर दे बीबी पर। तो उस वक्त बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह की तरफ जब जल्लाद बढ़ा तो बीबी फिज़ा, उन्हें हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की एक वसीयत याद आई कि फिज़ा मैं दुनिया से जा रही हूँ लेकिन मेरे बच्चों की हिफाजत कर लेना। अब ये ज़बान हाल है कि बीबी फिज़ा ने यकीनन सोचा होगा कि मैं हसन मुश्तबा को ना बचा पाई, कलेजे के टुकड़े लगन में कट कट कर गिरते रहे, मैं हुसैन को भी ना बचा पाई, हुसैन का लाशा करबला में पामाल हो गया, तो ऐसा ना हो कि मेरे सामने बीबी ज़ैनब को भी मार दिया जाए तो मैं फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह को क्या जवाब दूंगी। तो बस बीबी फिज़ा आ गई आगे बीबी ज़ैनब के, और आगे आकर कहा कि यजीद जब तक फिज़ा मौजूद है कोई मेरी बीबी ज़ैनब तक नहीं पहुंच सकता। यजीद ने कहा जल्लाद तू पहले फिज़ा पर वार करके, फिज़ा की गर्दन या अल्लाह या अल्लाह। उस वक्त बीबी फिज़ा ने कहा, वहाँ हबश के बहुत सारे लोग बैठे हुए थे, उमरा सुफरा बैठे हुए थे, कहा कि तुम्हें क्या हो गया, तुम्हारे सामने तुम्हारी शहजादी को मारा जाए और तुम खामोश बैठे रहोगे, ये कैसे मुमकिन है। तो वहाँ उनकी गैरत जाग गए, वो सब खड़े हो गए, उन्होंने कहा कि यजीद अगर फिज़ा को कुछ हो गया तो यहाँ पर खून की नदियाँ बह जाएंगी। यजीद मजबूर हो गया, उसने जल्लाद को वापस बुला लिया। आप सब अहले दिल हैं जानते हैं, फातिमा की बेटी का दिल गोया टूट सा गया, मदीना की तरफ रुक करके कहा नाना भरे दरबार में कनीज की हिमायत करने वाले तुम भरे दरबार में कनीज की हिमायत करने वाले तो मिल गए लेकिन तेरी नवासी की हिमायत करने वाला कोई ना मिला, बिन्त फातिमा ज़हरा की हिमायत करने वाला कोई ना मिला। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا عَلَى مُحَمَّدٍ أَيَّامٌ قَلْبِيًا قَلْبُهُمْ। आज जो कि शबे बोध है, शबे दुआए तवस्सुल है, मिलके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम से तवस्सुल कर लें। या अबा अब्दुल्लाह या हुसैन इब्न अली अय्युहा शहीद इब्न रसूलल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िही या सैयदना मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़ना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाक बैन यदै हाजातना या वजीहना इंदल्लाह اشفع لنا عند الله يا وجيهنا عند الله اشفع لنا عند الله نعرہ الصلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد।